Assalamualaikum. This is Dr. Aisha. Stay healthy this winter. I'm going to share 10 incredible fruits that can naturally ease your flu, cough and cold. Here is the 4. Apple. Apples are incredible rich with the fiber, antioxidants और ये फ्लू, कोल्ड और कफ के टाइम में बहुत अच्छे से वर्क करता है। इसके अंदर बहुत अच्छे से एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, नेचुरल शुगर्स होते हैं जो आपकी एनर्जी को बहाल करते हैं और आपकी इन्फ्लेमेशन जो बॉडी में भी होती है उसको रिड्यूस करते हैं। सिंपल आपके अगर छोटे बच्चे हैं तो उनको आप मैश करके उसकी प्योरी बना के दे सकते हैं। ऐड सम हनी। इसके अंदर जब आपने जूस इसका एक्सट्रैक्ट करना है, साथ में 1 पीस ऑफ जिंजर, अदरक का, वो एक्सट्रैक्ट कर लें। अगर आपने इसकी स्मूदी बनाए, थोड़ा सा पानी लें, उसमें एप्पल के पीसेस डालें, उसमें थोड़ा सा सिनेमन, दालचीनी और एक उसके अंदर क्लोव, लौंग ऐड करें और दिस इज इनक्रेडिबल फॉर योर सोर थ्रोट और एनर्जी और इम्यूनिटी के लिए बहुत अच्छा है।